हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आमिर हुसैन और आज हमारे पास है महिंद्रा बोलेरो जो कि फुल डेंटिंग पेंटिंग के लिए आई है और इसमें रस्ट वर्क भी है। अगले 10 मिनट में आप देखिएगा ये कैसी चमचमाती शोरूम कंडीशन बन जाएगी। ये देखिए गाड़ी में पैच वर्क स्टार्ट हो गया है और ये हमारे शौकीन भाई पुराने पैनल्स को रिपेयर कर रहे हैं।
तो पागल है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं गाड़ी डेंट पेंट होकर तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी शाइनिंग है पेंट में।
बिल्कुल ऐसा नहीं लगता है कि गाड़ी डेंट पेंट हुई है, एकदम शोरूम कंडीशन। आई होप आपको हमारा वर्क पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वर्क पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और जिन्होंने हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।